हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के रेड बटन पर क्लिक करें और इसके साथ बेल बटन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो फौरी आप तक पहुंच सके। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह व्यूवर्स, आज एक नई वीडियो के साथ हकीम मोहम्मद इमरान को वो आपके सामने हाजिर है। व्यूवर्स, बेशुमार घरों में ये मसला होता है कि रात को सोते वक्त मर्द हजरात ख़ास तौर पर खराटे लेते हैं, जिसके बायस अक्सर जो साथ लेटने वाले जो मतलब दूसरे अहबाब होते हैं वो परेशान हो जाते हैं कि ये खराटे भाई साहब ले रहे हैं। और ख़ास तौर पर मियाँ बीवी अगर इकट्ठे लेटे हों तो बाज़ औक़ात ख़वातीन शिकायत कर देती हैं कि जी मियाँ साहब रात तो आपके खराटे इतने थे कि मैं सो नहीं सकी। तो पहले तो इसकी वजूहात जान लें कि ये खराटे आते क्यों हैं। बाज़ औक़ात वज़न के बढ़ने से भी खराटे आना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि गर्दन के नज़दीक जो एरिया है उसमें ज़्यादा चर्बी चढ़ जाती है, जिसकी वजह से सांस लेने में रुकावट आ जाती है और गर्दन रात को लेटे हुए अपनी मर्जी से फ्लेक्सिबल तौर पर मुड़ती नहीं है और इस वजह से भी खराटे आने शुरू हो जाते हैं। बाज़ लोगों के नाक के अंदर हड्डी बड़ी होती है, गदूद बड़ा होता है, उस वजह से खराटे आते हैं। बाज़ लोग बादी अशिया बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिनमें चावल, गोभी, इस तरह की दूसरी या बड़ा गोश्त, उस हवाले से भी उन लोगों को खराटे बहुत ज़्यादा आते हैं। तो इस हवाले से बेशुमार नुस्खा जात हैं, बेशुमार टोटके हैं जो लोग इस्तेमाल करते हैं, जिससे खराटों का आना ठीक हो जाता है। मैं इधर आपको 3-4 टोटके बता देता हूं जो मैंने आजमाए हैं। बाज़ दफ़ा कामयाब हुए हैं, बाज़ दफ़ा नहीं भी हुए, लेकिन फ़ायदा ज़रूर होता है। सबसे पहले तो जो खराटों के मरीज़ हैं वो क्या करें, रात को सोने से कबल अपने दोनों नथनों में इधर और इधर उंगली सरसों के तेल में डुबोएं और अच्छे से अंदर से तर कर लें, क्योंकि बाज़ औक़ात नाक के अंदर खुश्की की वजह से भी खराटे आना शुरू हो जाते हैं। जब आप नाक को तर करेंगे, तेल से सरसों का ऑयल लगा लें, जैतून का ऑयल लगा लें, कोई ऑयल लगा लें, यानी अंदर से नथनों के अंदर उंगली अच्छी तरह डाल के मतलब तेल से अंदर तर कर लें। इंशाल्लाह जिनको खुश्की की वजह से ये मसला होगा उनके खराटे रुक जाएंगे। नंबर 2, जिन लोगों का वज़न बड़े होने की वजह से, गर्दन मोटी होने की वजह से ये खराटों का मसला होने चाहिए, वज़न कम करें। वज़न कम करेंगे इंशाल्लाह खराटे होने का मसला भी हल हो जाएगा। नंबर 3, जो बादी अशिया कसरत से खाते हैं, जैसे चावल है, बड़ा गोश्त है, गोभी है और इसी तरह की दालें वगैरह हैं, उनको चाहिए कि रात को सोने से कबल 2 से 3 दाने काली मिर्च के दूध के साथ खाएं। इंशाल्लाह उनका भी ये मसला हल हो जाएगा। और सबसे बड़ा वो जो परहेज़ करें कि वो जब भी रात को सोने से पहले जो हम खाना खाते हैं उसमें चावल वगैरह या गोश्त वगैरह ना खाएं, सादी ग़िज़ा खा लें, इससे भी उनके खराटे कंट्रोल में आ जाएंगे। और जिन्हें इनसे हट के भी खराटे आते हैं उनके लिए ये टोटका है कि वो अपनी ग़िज़ा में थोड़ी लाल मिर्च की मिकदार बढ़ा दें, क्योंकि लाल मिर्च खाने से इंसान के जिस्म के अंदर लुआब यानी मुंह में लुआब थूक ज़्यादा पैदा होता है और गर्दन के अंदर जो खुराक की जो नाली होती है वो चिकनी रहती है, इस वजह से भी, और सांस की नालियाँ भी सुकून की हालत में रहती हैं, तो खराटे नहीं आते। तो ये व्यूअर्स, ये मैं जो टोटके बताए हैं खराटों के हवाले से, आप ये टोटके इनमें से कोई भी अपनी अलामा दे के यूज़ करें। मुझे उम्मीद है अल्लाह के फजल से आपको ये खराटों का मसला हल हो जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को हर किस्म की बीमारियों से महफूज रखे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।